हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ ठीक है। मैं फिर एक नई वीडियो के साथ आया हूँ। आज मेरे मिट्ठू के साथ एक हादसा होने से बच गया। मिट्ठू को आज बिल्ली पकड़ कर ले जाता। एक बिल्ली आया था जो मिट्ठू को आज इसीलिए मिट्ठू थोड़ा डर रहा है। आप भी अगर तोता पालते हैं तो आप भी बिल्ली से बचा के रखिए अपने तोते को। मेरे पास अभी पिंजरा नहीं है, इसलिए मैं ऐसे रखता हूँ। क्या हुआ मिट्ठू? इधर देखो, इधर बिल्ली आ जाएगा फिर। मत चीखो, बिल्ली ले जाएगा पकड़ के तुमको। बहुत डरा हुआ है मेरा पैरोट। गाइस नहीं, मुझे बोलने दो, मुझे तो बोलने दो।